अस्सलामुअलैकुम। क्या आप ये सोच रहे हैं कि मैं कोई ऐसी दवा ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसको सिर्फ़ एक दफ़ा खाने से आपकी खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी? तो नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात ठीक है कि मैं खांसी के इलाज के मुतालिक बात करूंगा, लेकिन खांसी के इलाज को समझने से पहले ये ज़रूरी है कि पहले जान लिया जाए कि खांसी किस किस्म की है। खांसी अमूमी तौर पर दो किस्मों की होती है, बलगमी खांसी या खुश्क खांसी। दोनों के इलाज डिफरेंट है। अगर आपने इसको पहचान लिया और उसको इलाज के मुताबिक किया तो आपको यकीनी तौर पर फ़ायदा होगा। बलगमी खांसी अमूमी तौर पर उस खांसी को कहते हैं जिसके कोई बलगम की प्रोडक्शन, म्यूकस की प्रोडक्शन, रेशे की प्रोडक्शन होती है। जब आप खांसी करते हैं तो उसके बाद बलगम आती है, उसको बलगमी खांसी कहते हैं। यह अमूमी तौर पर उस वक़्त होता है जब हमारे सांस की नाली के अंदर, गले के अंदर कोई रेशे की प्रोडक्शन हो रही होती है। ये किसी इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है, ये एलर्जी के रिएक्शन की वजह से भी हो सकती है, ये सूजन की वजह से भी होती है। तो हमें ज़रूरी है ऐसी चीज़ का इंतखाब किया जाए जो एंटीबैक्टीरियल खसूसियत भी रखता हो, एंटीवायरल भी हो और एंटी एलर्जी खसूसियत भी हो और एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियत का भी हामिल हो। तो इसमें सबसे जो बेहतरीन है वो अदरक है और हल्दी है। अगर अदरक, हल्दी, दारचीनी का इस्तेमाल किया जाए, ख़ाह वो किसी भी तरीके से कर लिया जाए, उसको चाय के अंदर मिलाकर अदरक की चाय पी जा सकती है, हल्दी वाला दूध पिया जा सकता है। इन तीनों चीज़ों को पीसने के बाद इसका सफ़ूफ़ इस्तेमाल किया जा सकता है। इन तीनों चीज़ों को पीस कर इसका पाउडर बनाकर शहद के अंदर मिलाकर खाया जा सकता है। गर्ज़ अगर इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए, हल्दी का, अदरक अगर आप खुश्क हो तो सूंड का इस्तेमाल किया जा सकता है, दारचीनी का इस्तेमाल किया जा सकता है, शहद का इस्तेमाल किया जा सकता है, या काली मिर्च का इस्तेमाल किया जा सकता है। काली मिर्च हमारे निज़ाम को बेहतर बनाती है और ये हल्दी, अदरक, सूंड जो चीज़ें हम खा रहे हैं इसको हमारे जिस्म के अंदर बेहतर तरीके से जज़ब करने में भी मदद देती है। अब बात करते हैं खुश्क खांसी की। अगर आप खुश्क खांसी आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रही है, बहुत ज़्यादा मसला बना रही है, तो एक केला लें, उसके अंदर चंद चुटकियाँ काली मिर्च की डालें और एक शहद डालें और इसको दिन में 2-3 दफ़ा खाने से आपकी जो खुश्क खांसी है उसका मसला हल हो सकता है। इसके साथ साथ आप मुलट्ठी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मुलट्ठी की चाय पी सकते हैं या मुलट्ठी का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर दोनों बनाकर इसको खाने से भी जो खुश्क खांसी है उसका मसला हल हो सकता है। मुझे उम्मीद है कि मेरी ये मालूमात आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। अल्लाह आपको और आपके तमाम अहले खाना को सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। अल्लाह हाफ़िज़।